अरे चुगनू, हिम्मत है तो इस च्युइंगम को चबा के दिखा। अरे तू क्या बात कर रही है, रुक मैं अभी तुझे खा के देखता हूँ। अरे भैया इतना बड़ा च्युइंगम। अरे यार बोलो छोटे बापा की। अरे वाह कितनी अच्छी च्युइंगम है। अरे चिंकी तू इतनी बड़ी च्युइंगम कहाँ से खरीदा? अरे मैंने तुम्हारी वीडियो देख के खरीदा है। अरे क्या बात कर रही है, रुक तुझे अच्छी अच्छी चॉकलेट लेता हूँ। ये देखे कितना बड़ा बॉक्स है, इसमें ऐसी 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 और ऐसी बहुत सारी चॉकलेट है। रुक तुझे खा के दिखाता हूँ। ये देख, अरे वाह क्या सुगंध है, ये देखो। अरे वाह चुगनू, इतनी बड़ी च्युइंगम बड़ी कर दिया तूने, लेकिन मुझे पता चला कि तुम्हारी वीडियो को कोई लोग लाइक सब्सक्राइब नहीं करते। अरे जानू तुम चिंता मत करो, मुझे पता है कि मेरी वीडियो देख के सब लोग लाइक और सब्सक्राइब करके कमेंट में रेड दिल जरूर से भेजे गए।